वोल्टास पीसीबी टेस्टिंग इन्वर्टर मॉडल है। ये वोल्टास का मॉडल है जो जनरली यूज होता है। हमने इसमें रिपेयर किया, यहाँ ये मॉड्यूल लगा हुआ था, ये हटाया है और इसकी जगह हमने ओरिजिनल सिस्टम में इसे बनाया है। ये पीसीबी में ये PWM से इंस्टॉल की है और इसका ये फीडबैक सेक्शन डैमेज था, शायद इसी वजह से ये वोल्टेज कम दे रहा था और उसकी वजह से ये मॉड्यूल इसमें इस्तेमाल किया गया। तो ये हमने हटा दिया है, इसे ओरिजिनल मोड में बनाया गया है दोबारा। अभी ये नॉर्मल ब्लिंकिंग कर रही है LED, इसकी नॉर्मल स्टार्टिंग है ये। और अब हम देखते हैं कि इसका कंप्रेसर कितने समय बाद ऑन होता है। सब कुछ ठीक है, वोल्टेज प्रॉपर हमने चेक कर ली है। तो देखते हैं कुछ देर